तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक मिक्सर ग्राइंडर का मोटर है, इसको हमने खोल लिया है। तो ये बहुत तेज़ आवाज़ कर रहा था जब चलता है। तो इसका दो प्रॉब्लम हो सकता है। एक तो हो सकता है कि इसका जो बुश रहता है वो ख़राब हो चुका हो, लेकिन बुश ख़राब नहीं हुआ ये कैसे पता चलेगा? ये पता चलता है कि ये घूमेगा। अगर ये सही से नहीं घूमता है तो इसका मतलब इसका बुश ख़राब हो गया, और बुश अगर ख़राब होने से ये हिलेगा, मतलब थोड़ा सा फॉल्स हो जाएगा। लेकिन ये सही से घूम रहा है तो प्रॉब्लम नहीं है। तो दूसरा प्रॉब्लम ये हो सकता है कि इसका जो बुश का जो लुब्रिकेशन है वो ख़त्म हो गया होगा। तो उसको कैसे लुब्रिकेट कर सकते हैं? सबसे पहले ये ऊपर साइड है, ऊपर साइड आप देखेंगे यहाँ पे कॉटन जैसा कुछ रहता है यहाँ पे। तो इस पे आपको तेल से भिगा देना है। तेल कुछ भी चलेगा, जैसे कि इंजन ऑयल हो या मशीन में जो तेल लगता है उस टाइप का तेल। तो जब तक ये वाला कपड़ा जैसे ही कुछ रहता है, ये जब तक सूखेगा तब तक आप डालिए, ज़्यादा मत डालिए। उसके बाद उल्टा साइड पे भी और एक बुश रहता है, तो यहाँ पर भी आपको तेल थोड़ा डालना पड़ता है। सबसे पहले आपको ये वाला खोलना पड़ता है। खोलो इसको, खोलो। पहले नट खोल लेंगे, उसके बाद इसके अंदर का बोल्ट खोल लेंगे ऐसे करके। इसके अंदर आपको एक बॉल दिखेगा अंदर पे जो बुश का काम करता है। तो इसके अंदर आपको तेल डालना पड़ता है। डालो डालो। तो ऐसे आप देखेंगे इसके अंदर तेल भर चुका है। ज़्यादा मत डालिए नीचे, नहीं तो नीचे से लीक हो जाएगा, फिर कॉल में चल जाएगा। इसके बाद वापस इसको डाल देंगे। डालते टाइम एक चीज़ ध्यान रखना है कि इसको ओवर टाइट नहीं करना, उतना ही टाइट करना जितना ज़रूरी हो। मैं आपको दिखाता हूँ टाइट का आपको कैसे पता चलेगा। रुको एक सेकंड रुको। यहाँ पर जो ये वाला जो एक्सल है ये एकदम टाइट हो चुका है, ये आगे पीछे नहीं हिल रहा। थोड़ा सा इसको ढीला करो, हल्का से ढीला करो। बस बस बस, ये हल्का सा हिलना चाहिए आगे पीछे, और थोड़ा होगा। ज़्यादा टाइट हो गया क्या? और थोड़ा, और थोड़ा। ठीक है ठीक है ठीक है। ये देखिए, बस ठीक है। ये देखिए थोड़ा सा आगे पीछे जा रहा है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। ये वाला आगे पीछे थोड़ा सा जा रहा है। थोड़ा सा फॉल्स रखना ज़रूरी है, नहीं तो ये फ्रीली घूमता नहीं है, फिर मोटर ओवर हीट होगा। तो इसको टाइट करने का क्या तरीका है? सबसे पहले जो बोल्ट है उसको स्क्रूड्राइवर से पकड़ो और नीचे से इसको टाइट कर देना है। बोल्ट नहीं घूमना चाहिए। हो गया। फाइनली एक बार देख लीजिए कि ये थोड़ा सा जगह इसमें रहे और ये फ्रीली घूम रहा है कि नहीं। इसके बाद आप लगा लीजिए अपने मशीन पे, और ये आवाज़ नहीं करेगा। तो हम लोग चला के देखने वाले हैं, देखिए इसमें आवाज़ नहीं होगा अब। तो देखिए जो पहले पत्थर वाला आवाज़ आ रहा था, मतलब पहले जो बुश का आवाज़ आ रहा था वो अभी नहीं आ रहा।